वक्फ सुधारणा विधेयकावर सुप्रीम कोर्टानं महत्त्वाचा निर्णय दिला आहे कोर्टाकडून वक्फ विधेयकावर अंशतः स्थगिती आणण्यात आली तर वक्फसाठी पाच वर्ष मुस्लिम असण्याच्या अटीवर बंदी घालण्यात आली संपूर्ण कायदा रद्द करण्याला कोणताही आधार नाही असंही मत नोंदवण्यात आलं वक्फमध्ये पाच नाही तर तीन सदस्य बिगर मुस्लिम असावेत असं कोर्टानं म्हटलं आहे वफबा यूजर जो ड्रैकोन लॉ है जिसमें आप आप उन मतलब जो प्रॉपर्टी आप जिस प्रॉपर्टी में आप हो वो प्रॉपर्टी आपका हो ना हो फिर भी आप वफ़ को वो दे सकते हो ये वाला जो बहुत इम्पॉर्टेंट सेक्शन को वो स्टे कर रखे हैं आई थिंक दिस इज़ अ वेरी एडमरेबल एंड वेरी यू नो फोन जजमेंट जो हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे कि इसी तरफ का जजमेंट आएगा जो वक्फ काउंसिल में जो मेंबर्स को वेग रखा गया था कि कौन आएगा उसको लिमिट कर दिया है कि चार से ज्यादा नॉन मुस्लिम नहीं हो सकते उसी तरह वक्फ बोर्ड की जहां तक बात है उसको भी काफी वेग रखा था स्टेच्यूट में तो उसको भी लिमिट कर दिया गया है कि तीन से ज्यादा नॉन मुस्लिम नहीं हो सकते कलेक्टर का जो पावर था में प्रोवाइजो जोड़कर जब तक वो प्रॉपर्टी डिसाइड नहीं हो जाती तब तक वो वक्फ नहीं मानी जाएगी और रेवेन्यू रिकॉर्ड में उसकी एंट्री नॉन वक्फ़ कर कर दी जाएगी उसको कोर्ट ने स्टे दिया है तो वो एक बहुत अच्छा ऑर्डर है जेवास ने पूर्णी जेवी जॉइंट पार्लियामेंटरी कमिटी पार्लियामेंटरी कमिटी मध्य ही वो बढ़ना कारण का विरो विरोधी पक्षाचं कोणी काय ऐकूनच घेतलं नाही त्यामुळे दुर्दैव आहे की ज्या जॉईंट पार्लमेंटरी कमिटीमध्ये सगळ्यांची मतं घ्यायची असतात त्याच्यात विरोधी पक्षाला जी मतं आहेत किंवा डिस्टेंट नोट जी आहेत त्याला काहीच महत्त्व दिलं नाही त्याला केल्याची कोटी हो दाखव